हेलो गाइस, वेलकम टू रियो एनी ब्लॉग्स। आज है डे 28। जैसा कि मैंने आपको कल की वीडियो में कहा था कि अपने बेबी पैरट के स्टेप अप सिखाएं और उसके साथ एक बॉन्ड क्रिएट करें। वो आपके ऊपर इतना ट्रस्ट करने लगे कि आपके हैंड पर वो बैठे और वो उड़े ना और आपके ऊपर आराम से बैठे। जैसे कि आप सब देख सकते हैं वीडियो में, एनी है बिल्कुल ही रिलैक्स होके बैठी है मेरे हैंड पर। उसे कहीं उड़ना नहीं है, ना वो भागती है और फुली उसके फैदर्स हैं। ऐसा भी नहीं है, मैंने फैदर ट्रिम कर रखे हैं उसके। तो आपको अपने बेबी पैरट को ऐसे ही ट्रेन करना। आई होप कि आपको आज की वीडियो पसंद आई। पसंद आए लाइक करें, सब्सक्राइब।